तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये बेचारी चिड़िया मरने के कगार पे थी, तो इस भले आदमी ने इसको अपने घर पे लाके इसकी बेचारी चिड़िया की जान बचा ली। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं चिड़िया कितनी तंदुरुस्त हो चुकी है, खेलने कूदने लगी है। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।